हेलो फ्रेंड्स, देखिए आज हमारे पास ये फ़ैन रिपेयरिंग के लिए आया है दोस्तों। ये थोड़ा जाम हो रहा है और साउंड दे रहा है, कोई चीज़ टकरा रही हो जैसे। दोस्तों इसको खोल के दोस्तों चेक कर लेते हैं क्या प्रॉब्लम है। देखिए ये खोल लिया हमने। ये देखिए दोस्तों, इस रिंग में है कोई प्रॉब्लम। ये देखिए जंग आ रहा है इसमें। देखिए कभी मॉइस्चर वगैरह आता तो तब आ जाता है दोस्तों। अब देखिए स्मूथ चलने लगा है। इसको वापस पैक कर देते हैं दोस्तों। अब इसकी वापस कंडेंसर वगैरह के भी कनेक्शन कर देते हैं। कंडेंसर के कनेक्शन देखिए दोस्तों, वाइट न्यूट्रल है इसका और दो कंडेंसर के रेड और उसमें होंगे दोस्तों। अब ये देखिए, इसको एक बार चेक भी करा देते हैं आपको। दोस्तों वीडियो पसंद आया हो लाइक करें। इसी तरह की वीडियो आगे देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें। धन्यवाद।